क्या यहाँ पर क्या है? ओ नो ये क्या यहाँ पर तो सांप ने इन तीनों बेबी को बंदी बनाया हुआ है। ओ नो चलो किसी से हेल्प लेकर आते हैं और इस सांप को मार कर कहीं फेंक आते हैं। ओ वाह ये देखो यहाँ पर बेबी के पास मोबाइल फोन है। ओ वाह ये देखो यहाँ पर बेबी तो रक्षे पर भी जा रहा है। ओ वाह ये देखो मोबाइल फोन। चलो किसी को कॉल करते हैं, कॉल करके हेल्प देते हैं। ओ वाह ये देखो, ओ वाह ये देखो ये कॉल करते हैं अभी। वाह चलो अभी हेल्प के लिए लेते हैं, हेल्प के हमें मिल गई है। ओ वाह ये देखो चलो बेबी को भी मोबाइल वापस कर देते हैं। ओ वाह ये देखो यहाँ इनके पास है। ओ वाह बालू के पास दो पिस्तौल पिस्तौल भी हैं। वाह ये पिस्तौल हम ले लेते हैं और इन सांप को मार कर जंगल में फेंक आते हैं। वाह ये देखो सांप को मारते हैं, मार कर जंगल में फेंक आते हैं। ओ वाह इसने इन बेबी को बंदी बनाया हुआ था। थैंक यू बालू, आपने पिस्तौल मुझे दिया, बहुत बढ़िया पिस्तौल है। ओ वाह चलो अभी सांप को उठाकर यहाँ पर डंपर ट्रक, वाह इस डंपर ट्रक में डालकर जंगल में फेंक आते हैं। वाह बहुत बढ़िया। चलो अभी जंगल में लेकर, ओ नो ये क्या यहाँ पर क्या हो गया है? यहाँ पर इतने ज्यादा जंगली जानवर आ गए हैं। ओ नो ये देखो यहाँ पर क्या हो गया है? ओ नो ये देखो यहाँ पर क्या हो गया? ये कितने ज्यादा जंगली जानवर हैं। ओ नो ये देखो यहाँ पर तो सभी जंगली जानवर, इतने ज्यादा जंगली जानवर आ गए हैं। ओ नो ये देखो इन सभी ने सभी टॉयज को, मेरी गाड़ियों को यहाँ पर टायर ऊपर कर दिए हैं। ये इनके ऊपर चढ़े कर बैठे हैं। ओ नो ये देखो यहाँ पर, ओ नो ये देखो ब्लैक स्पाइडरमैन। ओ नो ये देखो ये शेर एक तो इस ब्लैक स्पाइडरमैन के ऊपर है। जंगली जानवरों ने इनको बंदी बनाया हुआ है। सुपरमैन, स्पाइडरमैन, हल्क। ओ नो ये देखो ये कितने ज्यादा इन्होंने सभी को बंदी बनाया हुआ है। इन सभी ने ये तबाही मचा दी है। ओ नो ये देखो यहाँ पर क्या है? ओ नो ये देखो यहाँ पर तो बहुत ज्यादा जंगली जानवर आ गए हैं। इन सभी ने इतना ज्यादा नुकसान कर दिया है। ओ नो ये देखो डंपर ट्रक को ही इन्होंने तोड़ दिया है। चलो किसी से हेल्प लेकर आते हैं, इनको मारते हैं। ये देखो कितना ज्यादा इन्होंने नुकसान किया है। इन सभी को, हल्क को और सुपरमैन और स्पाइडरमैन को, सभी को इन्होंने बंदी बनाया हुआ है। ओ वाह यहाँ पर बालू के पास पिस्तौल भी थे। चलो पिस्तौल हम लेकर आते हैं। ओ वाह ये देखो बहुत बढ़िया पिस्तौल है। वाह चलो पिस्तौल लेकर आते हैं, इनको सभी को मारते हैं, मारकर जंगल में फेंक आते हैं। मारो सारे इनको जंगल में फेंक कर आते हैं। मारो इनको भी, मारो मारो जल्दी मारो। ओ वाह जल्दी जल्दी मारो, वाह जल्दी सभी को मारो। ओ वाह ये देखो सभी को हमने फायर मार दिया है। ओ वाह अभी ये सुपरमैन और स्पाइडरमैन इनके जंगल से आजाद हो गए। ये इन्होंने बंदी बनाया हुआ था। ओ वाह ये देखो थैंक यू, आपने हमारी हेल्प की। इन्होंने तो हमें बंदी बनाया हुआ था। ये देखो ये सभी गाड़ियां भी हमसे तबाह बर्बाद की करवाई हैं। कोई मसला नहीं, हम आपकी हेल्प करने के लिए हैं। ओ वाह चलो अभी डंपर ट्रक को लेकर आते हैं, इन सभी जंगली जानवरों को यहाँ से उठाकर जंगल में फेंक आते हैं। वाह बहुत बढ़िया। ओ वाह ये देखो डंपर ट्रक भी अभी तैयार होके आ गया है। चलो सभी जंगली जानवरों को इसमें डालकर जंगल में फेंक आते हैं। वाह ये देखो कितने ज्यादा जंगली जानवर यहाँ पर आ गए थे। ओ वाह ये बहुत ज्यादा जंगली जानवर हैं, इन्होंने बहुत ही तबाही मचा दिया यहाँ पर। ये देखो सुपरमैन को और हल्क को, सभी को बंदी बनाया हुआ था इन्होंने। इन सभी को डंपर ट्रक में डाल कर कहीं दूर फेंक आते। ओ वाह ये देखो कितने ज्यादा जंगली जानवर हैं। ओ वाह ये देखो ये पिस्तौल बहुत बढ़िया पिस्तौल है। थैंक यू बालू, आपने हमें पिस्तौल दी और जंगली जानवरों को हमने मारा। ओ ये यहाँ पर भी एक पड़ा हुआ है। ओ नो ये देखो यहाँ पर भी है। ओ नो ये क्या यहाँ पर भी जंगली जानवर है। चलो पिस्तौल फिर लेकर आते हैं, पिस्तौल से इनको भी मारते हैं, मार कर जंगल में फेंक आते हैं। ओ वाह ये देखो पिस्तौल भी आ गई। मारो सारे इनको भी मारो। वाह ये देखो इनको भी मारो, सभी को मार कर जंगल में फेंक आते हैं। ओ वाह ये देखो पिस्तौल हमने वापस दे दिया अभी इनको। वाह बहुत बढ़िया, इनको भी उठाकर जंगल में कहीं दूर फेंक कर आते हैं। ओ वाह ये डंपर ट्रक तो फुल हो गया है। ओ वाह ये देखो डंपर ट्रक तो फुल हो गया है। डंपर ट्रक वाले
अभी इन सभी को लेकर जाओ जंगल में कहीं दूर फेंक कर आओ। वाह बहुत बढ़िया। ओ वाह, ऐसी मजेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर दिया करें।